So today we will be learning on manufacturing technology. This extrusion process we'll be having this extrusion process. This is we will do extrusion process, hot and cold extrusion, impact extrusion, hydrostatic extrusion, extrusion defects, and drawing process. So these are we are going to study. And here this extrusion, as you all know that it is a manufacturing process in which a block of metal is exposed. In a container is forced to flow through the opening of the die. The metal is subjected to plastic deformation. It undergoes reduction and elongation. Basically, it is an adaptation of open die forging, right? This is an open die forging होता है. आपने क्या किया? इसके अंदर liquid metal लिया. ये आप देख सकते हैं. सिलेंडर के अंदर का डाल दिया और इसके अंदर ऐसा shape रहता है. ये एक ram लिया और dummy block है उसके आगे. ये इसको आगे धक्का देता पुश करता है तो अब जो जो गीला लिक्विडस स्टेट में जो मेटल रहता है वो ऐसा यहाँ से जो आगे डाई लग रही थी वो शेप अक्वायर करके बाहर आ जाता है एंड द मेटल सब्जेक्ट टू प्लास्टिक डिफॉर्मेशन अंडरगो रिडक्शन एलोंगेशन बेसिकली इट इज एन एडप्शन ऑफ ओपन डाई सो दिस इज एक्सट्रूजन प्रोसेस मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सॉलिड एंड होलो सेक्शंस from non-ferrous metals and alloys. And sliding doors, tubing, having various cross-section doors and windows frames. So this can be done by this process. Tube bana sakte hain aap, sliding doors bana sakte hain isse. Cross-section jo hota hai na, windows or channels, aluminum channels, aapne dekha honge, jo frames hote hain, ye aap is process se bana sakte hain. So this is extrusion process. Those who have leg joint can see it. This can take a screenshot. Those who have leg joint this process, this session. So this is extrusion. Okay. ले लिया आप लोगों ने screenshot. Shall I go further? Hope you might have taken. Now this is classification of extrusion process. Here they are how we can classify. Number one by direction. Direction means that is forward and backward direction. By opening temperature, operating temperature, that is hot and cold. And the third one is by equipment, like that is horizontal and vertical equipment. Type of equipment which we are using it. So these are the various classification how we can do that. Now the direct extrusion process classification. What is happening here? It is a process in which a metal billet placed in a container is forced by a ram to pass through a die. In this type of the direction of flow of metal is in the same as that of movement of the ram. मतलब flow का जो direction होता ना वो same रहता है. जिस direction में ram जा रहा होता है. The punch closely fits the die cavity to prevent backward flow of the material. Material जो होता है ये देख रहा हो billet में red lines जो दिखा रहे हैं. ये red lines जो दिखा रहे हैं. यहां से बाहर नहीं आएगा इतना फिट होता है फिट होता है तो यहाँ से मटेरियल बाहर नहीं जाएगा उसको डायरेक्ट एक्सट्रूजन कहते हैं मतलब एक्सट्रूजन का जो जो निकल रहा है डाई में से वो उसी डायरेक्शन में निकल रहा है जहां पे फोर्स लग रहा है द पंच क्लोजली फिट्स द डाई कैविटी टू प्रिवेंट बैकवर्ड फ्लो ऑफ द मटेरियल ओके नाउ इनडायरेक्ट एक्सट्रूजन में अपन क्या कर रहे हैं कि डाई को जो है उसको कर रहे हैं दिस प्रोसेस इन व्हिच अ हॉलो रैम कंटेनिंग डाई इज फोर्स्ड इनटू अ कंटेनर कंटेनिंग मेटल हॉलो रैम लिमिट्स द अप्लाइड लोड द मूवमेंट ऑफ मेटल इज अपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ द रैम मोशन रैम को अंदर ऐसा धक्का देते जाते हैं तो उसमें से ये ऐसा पतला सा पाइप शेप में इस टाइप से आपका मेटल जो है अपोजिट डायरेक्शन में बाहर आ जाता है बिलेट के अपोजिट डायरेक्शन So that is indirect extrusion. समझ गए आप लोग डायरेक्ट में क्या होता है डायरेक्शन सेम रहता है एक्सट्रूजन मटेरियल का और इनडायरेक्ट में
रैम अंदर घुसा देते हैं तो वो जो भी मटेरियल अंदर है वो बाहर आ जाता है, दैट इज इनडायरेक्ट। द मूवमेंट ऑफ मेटल इज अपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ द रैम मोशन। होप सो इट इज राइट, इट इज क्लियर टू यू ऑल। सो दिस इज इनडायरेक्ट एक्सट्रूजन। ओके नाउ क्लासिफिकेशन बाय ऑपरेटिंग टेम्परेचर। आप ऑपरेटिंग टेम्परेचर के ऊपर भी क्लासिफाई करते हैं। हॉट एक्सट्रूजन में क्या होता है, इट इज डन एट अ फेयरली हाई टेम्परेचर्स अप्रोक्सीमेटली 50-75% ऑफ मेल्टिंग पॉइंट ऑफ द मेटल। डाई लाइफ एंड कंपोनेंट्स आर अफेक्टेड ड्यू टू हाई टेम्परेचर्स एंड प्रेशर्स व्हिच मेक्स लुब्रिकेशंस नेसेसरी। प्रेशर रेंजेस टू 35-700 मेगापास्कल्स। ओके इज दैट क्लियर। Hot extrusion, it is done at fairly high temperatures, approximately 50-75% of melting point of metal. Die life and components are affected due to high temperatures and pressures, which makes lubrication necessary. Pressure ranges, ये pressure की जो range है वो मालूम चाहिए 75-700 megapascal, इतना high pressure पे होता है extrusion. ठीक, ये जैसे आप electrode देख सकते हैं figure के अंदर के electrodes निकल रहे हैं। एक्सट्रूजन प्रोसेस हो रहा है, रेड हॉट इलेक्ट्रोड निकल रहा है बाहर, तो दैट इज एक्सट्रूजन प्रोसेस, हॉट एक्सट्रूजन। एंड इट कैन बी नाउ फर्दर डिवाइडेड टू लुब्रिकेटेड, नॉन लुब्रिकेटेड एंड हाइड्रोस्टेटिक एक्सट्रूजन्स। इस तरह के एक्सट्रूजन्स आ जाते हैं। अब इसके अंदर अगर आप ये देखो तो लुब्रिकेटेड बाय हॉट एक्सट्रूजन में आप लुब्रिकेशन कर दिया, अगर अपन ने ग्लास और ग्रीस डाल लिया साइड में आप, तो बिफोर द बुलेट इज इंसर्टेड इनटू द हॉट एक्सट्रूजन कंटेनर अ सूटेबल लुब्रिकेटिंग सिस्टम इज पोजीशनड इमीडिएटली अहेड ऑफ द डाई इन ऑर्डर टू रिड्यूस फ्रिक्शन स्ट्रेसेस। ऑयल एंड ग्रेफाइट आर यूज्ड टू लोअर द टेम्परेचर, वेयर एज एट हाई टेम्परेचर ग्लास पाउडर इज यूज्ड। कॉपर अलॉयज, टाइटेनियम अलॉयज, अलॉय स्टील्स, स्टेनलेस स्टील्स and tool steels are extruded using this lubrication system. तो इन lubrication system को use करके आप जो हो ये use कर सकते हैं lubrication और extrusion कर सकते हैं अपन। So this is the in this matter we can do this. How that how that extrusion हो सकता है कि उसके अंदर कुछ material डाल दिया अपन ने। कुछ बोल रहे हैं प्रदीप जी? सर कुछ बोल रहे हैं? नो सर। And it has the ability to produce very complex sections with excellent surface finishes and low dimensional tolerances. Solid and hollow dies with flat shear faces are typically used. So non-lubricated hot extrusion का ये process रहता है आपका, okay? Hydrostatic extrusion, hydrostatic जैसा कि word जानते हैं आप, प्रेशराइज लिक्विड का यूज करते हैं इसके अंदर। हाइड्रोस्टैटिक मींस पानी और स्टैटिक स्टैटिक मींस फोर्सेस। तो हाइड्रोस्टैटिक एक्सट्रूजन प्रोसेस इज अ बुलेट द प्रोसेस द बुलेट इज कंप्लीटली साउंडेड बाय प्रेशराइज लिक्विड एक्सेप्ट वेयर द बुलेट कॉन्टैक्ट्स द डाई। द रेट विद विच द बुलेट मूव्स व्हेन पासिंग इन द डायरेक्शन ऑफ द डाई इज डज नॉट इक्वल टू द रैम स्पीड बट इज प्रोपोर्शनल टू द डिस्प्लेस्ड हाइड्रोस्टैटिक मीडियम वॉल्यूम। द प्रोसेस मस्ट बी कैरीड आउट इन अ सील्ड सिलेंडर to contain the hydrostatic medium. Pressure is 400 megapascal. So this is hydrostatic extrusion process. अब इसका अपन थोड़ा डायग्राम देख लेते हैं, इसमें क्या क्या हो सकता है। एडवांटेजेस देखिए इसके, एलिमिनेशन ऑफ लार्ज फ्रिक्शन फोर्स बिटवीन द बिलेट एंड द कंटेनर वॉल। Possible to use dies with a very low semi-cone angle, minus 200. This process can be done
hot, warm, cold, however the temperature is limited by the stability of the fluid used. फ्लूड के स्टेबिलिटी के ऊपर ही ये डिपेंड करता है और लार्ज फ्रिक्शन फोर्स बिटवीन द बिलेट कंटेनर वॉल्स को अपन एलिमिनेट कर सकते हैं. लिमिटेशंस क्या है इसकी? नॉट सुटेबल फॉर हॉट वर्किंग ड्यू टू प्रेशराइज्ड लिक्विड. अ प्रैक्टिकल लिमिट ऑन फ्लूड प्रेशर इज अराउंड 1.7 गीगापास्कल. करंटली एग्जिस्ट बिकॉज ऑफ द स्ट्रेंथ ऑफ द कंटेनर. द लिक्विड शुड नॉट सॉलिडिफाई एट हाई प्रेशर. दिस लिमिट्स द ऑब्टेनेबल एप्लीकेशन. क्लैडिंग ऑफ मेटल्स, making wires of less ductile materials, nuclear reactor fuel rods. Advantages of hot extrusion: complex solid or hollow shapes can be produced. Small quantities can be economically produced. Delivery times are often far shorter than alternative process. So this is how extrusion has been taken place. Hope it is clear till here. आगे बढ़े अपन. इसकी लिमिटेशंस हैं. दिस नोट्स विल बी प्रोवाइडेड टू यू फर्दर. हाई इक्विपमेंट सेटअप एंड मेंटेनेंस कॉस्ट. एक्सट्रूजन प्रोसेस फॉर मेटल्स इज एट वेरी हाई टेंपरेचर्स. डाई इज क्रिएटेड टू इंक्रीज इट्स लाइफ. सो देयर आर चेंजेस ऑफ ऑक्सीडेशन ऑफ हॉट बिलेट. प्रोसेस वेस्टेज इज हायर एज कंपेयर टू रोलिंग एंड इट इज नॉन होमोजीनियस. सो दीज आर द टेक्निक्स. Cold extrusion होता है, then classification by apparent temperature. We will go for it for tomorrow. Okay then, for today.